तो भैया ने इसको टाइट कर दिया है, देखो ये हिल नहीं रहा है बिल्कुल भी। जाम हो गया पूरा हो गया। हाँ अच्छे से फिट हो गया। तो अब इससे आवाज़ नहीं आएगी, जो अभी रेटलिंग साउंड आता था फोर्थ फिफ्थ गियर में वो नहीं आएगा। देखिए, तो आप भी अपने नियर सर्विस सेंटर जाके करा सकते हैं, रेटलिंग साउंड आपके फिक्स हो जाएगी। सो गाइस, जैसे कि आप सभी ने वीडियो में देखा होगा कि रेटलिंग साउंड फिक्स करने का 2-3 वीडियो है यूट्यूब में, वैसा 2-3 लोगों ने बताया है, उसको सॉल्यूशन बताया रेटलिंग साउंड का, जो लेफ्ट साइड से साउंड आता है फोर्थ फिफ्थ गियर में, जो कि काफ़ी इरिटेटिंग है। जब आप नोटिस कर लेते हैं उसको तो हमेशा आपको सुनाई देगा वो साउंड। अगर म्यूजिक बंद है तो आप बिल्कुल एकदम हाईवे पे ड्राइव करेंगे विदाउट म्यूजिक तो काफ़ी इरिटेटिंग फील होता है उस साउंड से। जैसे एक्सीलेटर में पाँव रखते हैं वैसी आवाज़ आती है उसकी, ट्र करके, किर किर किर। तो उसका सॉल्यूशन वो नहीं है, ठीक है। आप उसको मत कराइएगा। यूट्यूब में 2-3 वीडियो हैं, मतलब जिसमें अच्छे खासे व्यूज हैं, वो वाले वीडियोस भी हैं। एक्चुअली मैंने कराया है एंड इसके ऊपर वीडियो भी बनाया था, बट मैंने उसको रिमूव कर दिया था बिकॉज वो सॉल्यूशन नहीं है। उसमें कोई भी फिक्स नहीं होता है रेटलिंग साउंड। उसमें क्या प्रॉब्लम आती है वो मैं आपको बताता हूँ। उसको कराने के बाद आपका रेटलिंग साउंड तो फिक्स होगा नहीं, सेम एज इट इज वैसे ही रहेगा। उसमें प्रॉब्लम आने लगती है उसको कराने के बाद। अगर आप जो उसका गियर सिलेंडर था उसके नीचे अगर आप वॉशर लगा देते हो उसके बाद प्रॉब्लम आने लगती है। कैसी वाली? जैसे कि आप हाई स्पीड पे चल रहे हैं, सामने जैसे कि ब्रेकर आ रहा है, तीसरे या चौथे गियर में है, उससे आपको सेकंड गियर में लाना है गाड़ी को, तो पूरा क्लच दबाएंगे एंड सेकंड गियर लाएंगे ना, तो ये जो पॉइंट है ना, ये वाला, ये जहां पे आप जस्ट चेंज करने वाले हैं, ये वाला, ये तो यहां से आपका गियर कोई फेंक देगा आगे। तो बहुत मुश्किल से चेंज होता है गियर। अगर आप हाई स्पीड से लो स्पीड में आना चाहते हैं, जैसे कि ब्रेकर वगैरह आ जाता है हाईवे पे, जैसे कि 3 ब्रेकर आते हैं जो आप देखे होंगे, तो उस टाइम में अगर आप हाई स्पीड से डायरेक्ट फोर्थ से सेकंड गियर लगाना चाहते हैं, थर्ड से सेकंड गियर लगाना चाहते हैं, तो बहुत एकदम मतलब ऐसे गियर आगे फेंकता है आपको। तो मतलब चेंज कर लेंगे, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि चेंज नहीं होता है, वो एकदम एकदम हार्डली चेंज करने पे चेंज होगा, बट गियर पूरा ऐसे बताऊं कैसे फेंकता है। ये ऐसे आप सेकंड में लाएंगे ना, तो ये पॉइंट जो रहता है ना, ये पॉइंट, इसमें पूरा आगे ऐसे गियर फेंकता है बार बार। या आप होल्ड करेंगे तो आपका गियर हाथ ऐसे कांप जाएगा आपका, इसे पूरा एकदम टाइट हार्डली एकदम इसको प्लेस करना रहता है सेकंड गियर पे। फर्स्ट गियर से सेकंड गियर आएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं जाती, बट हाई गियर से लो सेकंड गियर आना चाहेंगे तो ही प्रॉब्लम जाती है। और ये सिर्फ सेकंड गियर में ही जाती है प्रॉब्लम, और किसी गियर में नहीं जाती है। तो प्लीज इसको मत कराइएगा, ये सॉल्यूशन नहीं है। इसको मैंने कराया, कोई भी रेटलिंग साउंड फिक्स नहीं होता है। सो गाइस, यही एंड करते हैं इस व्लॉग को। बस यही बताना चाहता था मैं आप सभी को। इस गियर में, गियर बॉक्स में प्रॉब्लम आने लगी सेकंड गियर में। आप उसको हाई गियर से सेकंड गियर में अगर चेंज करना चाहेंगे तो बहुत हार्डली चेंज होता है एंड ये गियर पूरा फेंकता है, तो बिल्कुल मजा नहीं आएगा आपको कार चलाने में उसके बाद भी, मतलब उसके बाद ऐसे में बहुत स्मूथ है। मैंने एक्चुअली वॉशर हटवा दिया है, पता है, उसके नीचे से। अब ये थर्ड सर्विसिंग थी तो उसमें मैंने वॉशर हटवा दिया है। वो जहाँ सिलेंडर के नीचे मैंने वॉशर लगवाया था, 2-3 वीडियो थे ना यूट्यूब में जो काफी ज्यादा व्यूज वाले थे, कि मतलब बहुत लोगों के फिक्स भी हो रहे थे रेटलिंग साउंड की प्रॉब्लम, बट मेरी तो भाई बिल्कुल नहीं हुई, ना ही उससे होगा, कोई उससे रिलेशन ही नहीं है। बिकॉज वो सिलेंडर था जो ऐसे प्ले करता था, मुझे भी लगा कि हिलता तो आवाज आती होगी, उसी कारण हो सकता है, बट वॉशर लगवाने के बाद भी उसमें कोई प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुई। तो उसको एज इट इज रहने दीजिए जैसा मैन्युफैक्चर्ड होके आया है ये। सो गाइस, एंड करते हैं व्लॉग को। थैंक यू सो मच। अच्छा लगा हो वीडियो तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा। अच्छे से कंटेंट बनाते रहता हूँ मैं, डेली व्लॉग लाता रहूंगा मैं अच्छे। आप जरूर सब्सक्राइब करिए। एंड मेरे अल्ट्रोस के वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं, एक एक चीज कवर की मैंने अल्ट्रोस के बारे में, उसके वीडियोस देख सकते हैं। अब मैं न्यू कार्स के वीडियोस बनाता हूँ, तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा एंड उसके बाद प्लीज प्रेस द बेल आइकन, लाइक शेयर कमेंट। थैंक यू।